ओह नो नो नो, इस ट्रक की तो टक्कर हो गई है। ओह माय गॉड, इन दोनों ट्रक्स की तो एक दूसरे के साथ टक्कर हो गई है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये ट्रक इतनी तेजी से कहाँ जा रहा है? ये ट्रक इतना तेजी से कहाँ जा रहा है? इस ट्रक पे तो बालू भी लोड है। ये ट्रक कहाँ जा रहा है बच्चों? अरे यहाँ से तो एक और ट्रक आ रहा है, ये भी बड़ी तेजी में आ रहा है। अरे इनकी तो टक्कर हो गई, ये दोनों ट्रक तो गिर गए। ओह माय गॉड, पर इस ट्रक के अंदर ये छोटी सी कार कैसे है? चलो हम जल्दी से पुलिस को कॉल करते हैं बच्चों, वही आके संभालेगा इसे। चलो अभी पुलिस को बुलाते हैं। पुलिस, ये रही पुलिस कार। अब पुलिस कार देखने जाएगी कि वहाँ क्या हो रहा है। चलो चलते हैं, अब हम देखते हैं यहाँ क्या हो रहा है। अरे यहाँ तो दो ट्रक्स की आपस में टक्कर हो गई है। इन्हीं के लिए तो हमें जेसीबी को बुलाना पड़ेगा। चलो अब हम जेसीबी को बुलाने चलते हैं। जेसीबी, हमें तुम्हारी मदद चाहिए। वहाँ दो ट्रक का टक्कर हो गया है, तुम्हें उन्हें बचाने जाना होगा। चलो जेसीबी, तुम मेरे साथ चलो। चलो हम चलते हैं, मैं बचा लूँगा उन ट्रक्स को। आओ जेसीबी, इन ट्रक्स को अब तुम्हें ही बचाना होगा। चलो अब हमारा जेसीबी तो आ चुका है इन्हें बचाने के लिए। चलो जेसीबी, अब तुम इन ट्रक्स को सीधे कर दो। चलो पहले इस छोटे वाले ट्रक को सीधा करते हैं। अरे ये तो सीधा ही नहीं हो रहा है। ओह माय गॉड, चलो ये तो सीधा हो गया है। अब दूसरे ट्रक की बारी है, अब हम उसे भी बचा लेते हैं। चलो जेसीबी, अब दूसरे ट्रक को भी बचाना है, पर पहले हम इसे पहले ट्रक को साइड कर लेते हैं, जिससे कि हम दूसरे ट्रक को भी बचा पाए। चलो अब हम दूसरे ट्रक को भी सीधा कर लेते हैं। चलो 1 2 3, हमने दूसरे ट्रक को भी बचा लिया है। थैंक यू जेसीबी, तुम हमेशा हमारी मदद करते हो। अब हम देखते हैं ज़रा कि इस छोटे ट्रक में ये कार क्या कर रही है। अरे तुम इस कार को लेके कहाँ जा रहे थे ट्रक? चलो हम इस कार को बाहर निकाल कर रख लेते हैं। चलो अब तुम दोनों यहाँ से जा सकते हो और जेसीबी भी यहाँ से जा सकता है। चलो पहले तुम जाओ, हाँ अब तुम, और अब हमारा जेसीबी भी जा रहा है यहाँ से। चलो और अब हम इस छोटे से ट्रक को इस पुलिस कार के साथ भेज देते हैं। अरे बच्चों, ये पुलिस कार अभी और कहाँ जा रही है? चलो देखते हैं। अरे ये पुलिस कार तो कैप्टन अमेरिका के पास आकर रुक गई। कैप्टन अमेरिका, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अच्छा, तुम्हारी गाड़ी यहाँ मिट्टी में दब गई है। चलो हम इसे बाहर निकाल देते हैं तुम्हारे लिए। चलो ये हमने कैप्टन अमेरिका की गाड़ी बाहर निकाल दी। चलो इसे थोड़ा हम साफ भी कर देते हैं। ये हो गई साफ कैप्टन अमेरिका की गाड़ी। क्या यहाँ एक और गाड़ी है? हाँ, यहाँ तो कैप्टन अमेरिका की कार भी है, इसे भी हम साफ करके रख देते हैं। अरे अरे कैप्टन अमेरिका तो गिर गया। कोई बात नहीं, हम इसे उसकी गाड़ी में बैठा देते हैं। चलो कैप्टन अमेरिका, तुम अपनी गाड़ी में बैठ जाओ और हम दोनों गाड़ियों को साथ में रख देते हैं। चलो अब हमने दोनों गाड़ियों को साथ में रख दिया है और अब हम आगे चलते हैं बच्चों। चलो, अरे यहाँ तो आयरन मैन भी है। आयरन मैन, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्या तुम्हारी गाड़ियाँ भी मिट्टी में दब गई है? अरे हाँ, यहाँ तो आयरन मैन की गाड़ियाँ भी दबी हुई हैं। ये तो आयरन मैन का ब्लू वाला कार है। चलो हम इसे सीधा करके इसकी भी सफाई कर देते हैं थोड़ी सी। हाँ, और अब हम इसे रख देते हैं। और यहाँ क्या है? ये तो एक ट्रैक्टर है बच्चों। चलो हम इसे भी साफ करके रख देते हैं। बस अब हम इसे भी आयरन मैन के साथ रख देते हैं और आयरन मैन की कार को भी उसके साथ रख देते हैं। चलो आयरन मैन, हमने तुम्हारी गाड़ियों को निकाल दिया है। अब हम आगे चलते हैं बच्चों, देखते हैं और क्या है यहाँ। अरे ये तो हल्क है। हल्क, क्या तुम्हारी गाड़ियाँ भी मिट्टी में फंस गई हैं?
शायद हाँ। चलो हम तुम्हारी गाड़ियाँ भी निकाल देते हैं बाहर। तुम पहले यहाँ खड़े हो जाओ अच्छे से। अरे तुम तो गिर गए। फिर से अच्छे से खड़े हो जाओ, फिर हम तुम्हारी गाड़ियाँ भी निकाल देते हैं। चलो ये यहाँ भी तो शायद ये गाड़ी यही है हल्क की गाड़ी। चलो हम इसे निकाल देते हैं और थोड़ी साफ सफाई भी कर देते हैं इस गाड़ी की। चलो ये रहा हल्क का गाड़ी, हमने इसे बाहर निकाल दिया। हल्क, क्या तुम्हारे पास भी एक और गाड़ी है? कहाँ है वो? अरे ये रहा, ये तो हल्क का रेड वाला कार है। चलो हम इसे भी थोड़ी साफ सफाई कर देते हैं और अब हम इसे भी यहाँ रख देते हैं। ये देखो हल्क, हमने भी तुम्हारी दोनों गाड़ियाँ निकाल दी। अब तो तुम खुश हो? ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। ठीक है हल्क, अब हम चलते हैं। और क्या है यहाँ पर? अरे यहाँ तो बहुत सारी गाड़ियाँ इस पत्थर के नीचे आ गई हैं। चलो बच्चों, हम इस पत्थर को हटा देते हैं इन गाड़ियों के ऊपर से। ओके, अब हमने इस पत्थर को हटा दिया है। चलो सारी गाड़ियों को हम लोग बचा लेते हैं। ये तो एक ऑटो है, ये तो पलटी हो गया था, इसे हमने सीधा कर दिया है। अरे ये तो एक ट्रक है, ये तो एक डंपर ट्रक है। और इस ट्रक के अंदर तो एक वैन भी है। चलो इसे सीधा करके हम ऑटो के साथ रख देते हैं। अरे थॉर, तुम भी हो यहाँ पर? चलो तुम भी यहाँ खड़े हो जाओ। इस डंपर ट्रक को भी हम सीधा कर देते हैं। अरे हाँ, इसके अंदर तो कार भी है। चलो इस छोटे ट्रक को हम इस बड़े ट्रक के अंदर रख देते हैं। चलो बच्चों,